अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल एसएम कुकिंग सीक्रेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश और आबाद होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चों और बड़ों की पसंदीदा सूप। यहाँ पर मैंने 1 लीटर पानी लिया है और लहसुन के 2 जवे लिए हैं, गोल गोल कट कर लिया है। और यहाँ पर हम क्या लेंगे कि चिकन लेंगे, हमने हड्डी वाला चिकन लेना है और बोनलेस भी लेना है। और जो हड्डी वाला है उसका हम अब ज़बरदस्त सा स्टॉक निकालेंगे। और बोनलेस यहाँ पर जो आज सूप है थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में होने जा रहा है। और आज हम बनाएंगे चिकन बोटी सूप। अब इसमें डालूंगी नमक, शामिल करूंगी, हस्बे ज़रूरत नमक जाएगा। और सब कुछ हम डालेंगे हाफ टी स्पून के बराबर शामिल किया जाएगा, ताकि जो मसाले हैं जो हम इसमें शामिल कर रहे हैं वो ज़्यादा ना हो। ठीक है। हाफ़ टी स्पून सोया सॉस, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून सिरका, हाफ़ टी स्पून चिली सॉस, हाफ़ टी स्पून यहाँ पर जाएगा काली मिर्चों का पाउडर। इन तमाम के तमाम को हम इसमें जो बोनलेस चिकन है उसमें हम मिक्स कर देंगे। और इसमें हम शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून भर कर कॉर्नफ्लोर का। ये भी एक टिप है, अगर आप जब भी बोनलेस बनाएं, और आपको यही अगर होता है कि बोनलेस जब भी हम बनाते हैं वो जो चिकन है वो सख्त बनता है। जब भी आप उसमें चाइनीज़ बनाएं या कोई वैसे भी बनाएं, आपने क्या करना है, उसमें कॉर्नफ्लोर ज़रूर ऐड करना है। उसका ऐड करने से ये होगा कि आपका जो बोनलेस चिकन है कभी भी सख्त या हार्ड नहीं बनेगा, जूसी बनेगा। ठीक है। अब हम इसको साइड पे रखेंगे। और यहाँ पर मैंने पैन लिया है, पैन में हमने 2 टेबलस्पून ऑयल शामिल किया और एक एक करके हमने ये जो मैरिनेट किया है इस बोटी को इसमें शामिल करना है और इसको हम फ्राई करेंगे। आप यकीन जाने कि ये बिल्कुल हार्ड नहीं होगा, बिल्कुल अंदर तक जूसी बनकर हमारी ये जो बोटी है वो रेडी होगी। आज का जो ये सूप है बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में बनने जा रहा है। अगर तो जिसने ये चिकन बोटी सूप ट्राई किया होगा तो उसको पता होगा कि ये कितना मज़ेदार बनकर रेडी होता है। अगर तो नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि आज का ये ज़बरदस्त सा सूप आपको कैसा लगा। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी यहाँ पर अपने ये बोनलेस बोटियाँ फ्राई की हैं वो अच्छी तरह से फ्राई होकर रेडी हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकालेंगे और इसको साइड पे कर देंगे। ट्राई करें, ज़रूर बताएं कि आज के ये सूप की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। यहाँ पर जो हमारी यखनी है वो भी रेडी है। इसमें से जो हम क्या करेंगे कि ये जो हमने स्टॉक निकाला है जिस चिकन का वो भी निकालेंगे और इसमें श्रेड करके उसको भी आपने शामिल कर देना है, ना कि इसको सेपरेट करना है। ठीक है। यहाँ पर अच्छा खासा इसका स्टॉक निकल चुका है। अब हम इसको साइड पे, अब हम इसको भी निकालेंगे और इसकी जो बोटियां हैं इसको हम श्रेड करके शामिल कर देंगे। ठीक है। आज के जो सूप है ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का भी इज़हार कीजिएगा कि आज का ये जो सूप है ये रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ पर मैंने गाजर डाली है और थोड़ी सी बंद गोभी और हाफ़ टी स्पून हमने शिमला मिर्च ऐड की है। तमाम की तमाम चीज़ें 1 टेबल स्पून शिमला मिर्च मैंने सिर्फ हाफ़ टी स्पून ऐड की है। नमक जाएगा, सोया सॉस थोड़ा सा ऐड किया है। तमाम की तमाम चीज़ें आपने बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग शामिल करनी है ताकि नमक जो है वो ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक ऑलरेडी मौजूद होता है। मैंने सिरका ऐड किया है और थोड़ा सा हमने गार्निशिंग के लिए रख दिया है। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि वेजिटेबल्स का भी अच्छा खासा जूस चिकन में और स्टॉक में निकल आए। यहाँ पर ब्लैक पेपर शामिल किया जाएगा 1 टेबलस्पून भरकर। अपने अकॉर्डिंग आप इसको भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्या करना है कि हमने कॉर्नफ्लोर में पानी की जगह स्टॉक शामिल किया है और अच्छी तरह से उसको मिक्स करेंगे। और आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका कॉर्नफ्लोर का कच्चापन दूर करना चाहते हो तो इसमें टिप है, एक तो आप स्टॉक शामिल करें, दूसरा आप इस पर क्या कर सकते हैं, सोया सॉस भी शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने डाला है 1 टेबलस्पून भर कर। आपके पास नूडल मसाला हो वो शामिल कर दें, अगर चिकन पाउडर डालना चाहते हैं वो शामिल कर दें, दोनों में से कोई भी चीज़ हो
डाल दीजिएगा, ना हो तो आप इसको टोटली स्किप कर सकते हैं इस आइटम को, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगी कि हम इसमें अपने हाथों को बचाकर आपने इसमें ये जो कॉर्नफ्लोर है वो हम शामिल करेंगे और नॉर्मल थिक मैं रखूँगी सूप, क्योंकि हमारी फैमिली को सूप इतना थिक पसंद नहीं, तो आप अपने अकॉर्डिंग सूप को थिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसकी फ़ाइनल लुक चेक कर सकते। कॉर्नफ्लोर जब भी मिक्स करें उसके बाद आप इसको 5 मिनट के लिए ज़रूर पकने दें। यहाँ पर 1 अदद मैंने अंडा लिया है, 1 अदद अंडा मैं और शामिल करूँगी। अगर आपने इसमें ज़र्दी नहीं डालनी तो आप उसको स्किप कर सकते हैं, और अगर नहीं तो जिस तरह मैं एज़ इट इज़ शामिल कर रही हूँ ज़र्दी के साथ ही, तो आप इसी तरह से 2 अदद अंडे लें, अच्छी तरह से फेंट लीजिएगा और उसको भी इसमें शामिल कर दें, ठीक है। वेजिटेबल्स टोटली मतलब ऑप्शनल है, आप इसमें वेजिटेबल्स को आप स्किप कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, अंडों को अच्छी तरह से फेंटना है और इसमें शामिल कर देना है। आज का ये जो हमने बनाया है चिकन बोटी सूप की रेसिपी, उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी। ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि आज का ये जो हमने सूप बनाया है आपको ये रेसिपी हमारी कैसी लगी। यहाँ पर सूप हमारा तकरीबन डन है। अब हम इसमें 2 अदद अंडे शामिल करेंगे और अपने सूप को इंजॉय करेंगे अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ। अगर मेहमान आए तो उनको भी ये बना कर दें। इंशाल्लाह ताला ये आम सूप से हटकर थोड़ी सी रेसिपी है, आपको बेहद पसंद आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से ज़बरदस्त सा हमारा सूप यहाँ पर रेडी है। यहाँ पर मज़ीद 5 मिनट और गुजर चुके हैं। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। इतनी थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ज़्यादा थिक मत कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा थिक भी सूप हो तो वो अच्छा नहीं लगता। जितनी इसकी थिकनेस है ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर डन है। यहाँ पर हम इसको बॉल में निकालेंगे और इसके साथ सर्व करेंगे। ज़बरदस्त सी सॉस, इसके ऊपर मैं चिली फ्लेक्स का छिड़काव करूँगी और इसी की तरह हम इसके ऊपर 1 टीस्पून शामिल करेंगे चिली सॉस का। गार्निशिंग के तौर पे 1 टीस्पून सोया सॉस शामिल कर दूँगी मैं, आप अपने अकॉर्डिंग। इसलिए मैंने तमाम की तमाम चीज़ों को पहले इसलिए कम शामिल किया था ताकि हम बाद में अच्छा सा बैलेंस भी कर सकें। और इसके ऊपर हमने करना था खूबसूरत सा डिश आउट। यहाँ पर सोया सॉस शामिल किया। अब इसमें मैं शामिल करूँगी हरी मिर्च और साथ ही जो सिरका है। जब आपने सूप रेडी करना है तो स्टार्टिंग में ही आप 1 से 2 हरी मिर्च सिरके में डिप करके इसी तरह से रख दें। और जो हमने यहाँ पर बोनलेस बोटियों को फ्राई किया था, इस तरह से आपने लास्ट मूवमेंट में जब भी आप सर्व करने लगे, ये लास्ट स्टेज पे आपने इसी तरह से इसमें ऐड करना है। मेहमान भी आए तो आपने इसी तरह से इसको लास्ट में शामिल कीजिएगा जब सूप पिएंगे, और जब वो ज़बरदस्त सी बोटियों के पीसेस मुंह में आएंगे तो ज़बरदस्त सा इंजॉय करेंगे। ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा आज का चिकन बोटी सूप की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। खुश रहें, खुश रखिएगा, दुआ में शामिल करें। अल्लाह हाफिज़।